Very good morning. I'm Shilpa. Welcome you all to the NCERT live phone-in program. And our today's topic of discussion is gender concerns in education. And to discuss this further, in the studio we have Professor Mona Yadav. Namaskar. Designated as the professor and the head of the Department of Gender Studies in NCERT. And along with her, in the studio we have Dr. Indu Kumar, designated as an associate professor. Namaskar. At CIET, and also she is the head of the Department of ICT and Training Division in NCERT. I welcome both of you on today's show. Thank you. So let's proceed to understand about our today's topic of discussion. And today we will be discussing about the questions which you people have sent us to discuss on this particular topic. So ma'am, before we proceed to take the questions, what are these gender concerns? As we all know that gender is a construct, is a social construct as we talk of, and because of being a social construct, we all know that how society is prevailing in our in the Indian context, mm-hmm. and how society works. And we also know since independence we are facing a lot of issues regarding gender. Rather, is specifically if we talk of not only in gender, we have a specific gender called as girls, right. as we talk of, because girls hamare yahan bahut kai aankdon mein jaise hum dekhte hain in our surveys and other kind of indicators that we have, usme kahin na kahin ladkiyon ka yogdan aur ladkiyan bahut zyada pichhdi hui thi, jiski wajah se ye concerns hamare dimag mein aaye ki bhai kis tarah se hum apni in ladkiyon ko, which were little in the unequal position, whether it's in the education system or we talk of the other systems in the society that we have, so how to bring them at par with mm-hmm. our boys. This was a concern soon after independence when there was a towards equality report which stated, which surveyed everything, and on the basis of that NP 1986 was there, then 1992 POA was there, where it was specifically, it was mentioned that because girls are lagging behind in certain indicators, so in fact the NP says mm-hmm. that we need to have a positive discrimination towards our girls and women. Okay. The reason behind was because in the enrollment, in the retention, the mm. violence that we saw, the kind of the programs that we have, in which, and the in fact the curriculum that we are taking up, in fact for NCERT the textbooks which were framed at that very time, there was not much concerns of girls and women which were portrayed mm-hmm. in the textbooks and even in the curriculum. Okay. So the mandate of NCERT at that time was that how can we bring all these girls and women into the mainstream, mm-hmm. because they are doing work, it's not that but they were being invisible. Okay. So how to make them visible, that was the mandate. Mm-hmm. And in the beginning itself, because as we said that gender is a social construct and it needs to be sensitized into the society itself, so there were many sensitization programs which were taken up, because unless and until the mindset, the attitudes towards girls mm-hmm. change, then only we can do something about it. Okay. If we have in a mindset that yes, she is a girl, she has to get मैरिड, उसको किसी दूसरे घर जाना है, तो उस पर शिक्षा पे क्यों खर्च करना उसके लिए ज़्यादा, क्योंकि हमारे यहाँ प्रथा दहेज की भी है और उसमें ये होता है कि बिकॉज द गर्ल हैज़ टू बी गिवन लॉट ऑफ डाउरी. तो हमें ये सब चीज़ें जब सोचते हैं माँ बाप, तो वो ये कोशिश करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा शिक्षा, जो अच्छी शिक्षा, बिकॉज एक और रीज़न ये भी है कि बिकॉज इट्स एक्सपेक्टेड आउट ऑफ बॉयज़ एंड मैन दैट दे हैव टू अर्न. उनको एक दायरा दिया हुआ है कि इकोनॉमिक फ्रंट उनका है, होम फ्रंट उनका है, तो वो जो हमने अपने डिमार्केशन ऑफ रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज की हुई हैं, जिसकी वजह से एजुकेशन में कहीं वो पहले, जो कि अब नहीं है, अभी तो काफ़ी चेंजेस हो गए हैं. सो इन दीज इन कंसर्न्स को लेते हुए कि हमने ये कोशिश की है कि जिसमें वो आगे बढ़कर आए, चाहे उनका एनरोलमेंट हो, चाहे रिटेंशन हो, चाहे उनका पोर्ट्रेल इन द टेक्स्ट बुक्स हो, चाहे पोर्ट्रेल इन द करिकुलम हो, हाउ वी कैन ब्रिंग दम इन टू द एम्बिट. ओके. उसमें सेफ्टी सिक्योरिटी, डिस्क्रिमिनेशन बिकॉज ऑफ द कास्ट, डिस्क्रिमिनेशन बिकॉज ऑफ बिकॉज डिसेबिलिटी की वजह से डिस्क्रिमिनेशन, बिकॉज वी से दैट इज अ ट्रिपल डिस्क्रिमिनेशन इज हैपनिंग विद द गर्ल चाइल्ड, इफ शी इज बिलोंगिंग टू अ पर्टिकुलर क्लास एंड देन कास्ट, देन बींग अ गर्ल एंड देन बींग अ special child, or that we talk of, if not talk of disability. So seeing all these concerns, because sometimes when parents they pass such comments and say एक तो लड़की हो गई उसके ऊपर से उसमें ये कमी है, सो सीइंग ऑल द, और ऊपर से हमारी जो जाति को लेकर हमें काफ़ी परेशानी होती है, बिकॉज वी गो टू द फील्ड एंड वी हियर सच थिंग्स, सो दीज आर द कंसर्न्स दैट वी आर केटरिंग टू व्हेन वी टॉक ऑफ जेंडर कंसर्न्स. इसमें थोड़ा मैं ऐड करना चाहूँगी,
जैसे मोना जी ने बताया कि जब हमारा एनपी और उसका प्रोग्राम ऑफ एक्शन में कुछ स्पेसिफिक जेंडर कंसर्न थे जो उस समय की सोसाइटल नीड्स को ध्यान में रख के उनको एड्रेस करने की बात करिकुलम और टेक्स्ट बुक्स में की गई थी, लेकिन उस समय से भी आज तक के समय में सोसाइटी में और बहुत सारे बदलाव आ गए हैं। तो उसमें कुछ कंसर्न प्रोफेसर यादव ने ऑलरेडी बता दिए हैं, लेकिन उस बदली हुई सोसाइटी के हिसाब से आजकल जो लेटेस्ट जेंडर कंसर्न के अंदर लड़कों को और ट्रांसजेंडर को भी इसके दायरे में लाया जा रहा है, और फ्यूचर में जो किताबें या करिकुलम हमारा नया बनेगा उसके अंदर ये कंसर्न भी हमें रिफ्लेक्ट करने, कंसर्न्स टुवर्ड्स बॉय, क्योंकि आज के समाज में लड़के भी बहुत सारे चैलेंजेस फेस करते हैं, और ट्रांसजेंडर बीइंग ट्रांसजेंडर, एलजीबीटी बीइंग एलजीबीटी, दे आल्सो आर फेसिंग अ नंबर ऑफ चैलेंजेस टू सर्वाइव इन द सोसाइटी, टू सर्वाइव इन द सिस्टम ऑफ एजुकेशन। So we now have to educate, and we have started working towards it, to sensitize the society, to sensitize the school system, system of education towards their concern also. So here we will take a question. The viewer name is Manish, and he would like to ask, in one of the online published PDF of NCERT, you people have said gender is a social construct that impacts attitudes, role, responsibilities and behavior pattern of boys and girls, men and women in all societies. Then why only women or girls are taken care of or taken into consideration? इस बात पे तो अभी हमने बात भी की कि हमारी NP 1986 बात करती है कि we need to have a positive discrimination about for our girls and women. Right. We are talking a lot of women's empowerment and girls coming into the education system. उसका reason ही वही था, क्योंकि अभी भी अगर आप देखें secondary education का data भी अगर आप लेके देखें तो dropout में secondary stage पर, primary stage पर और elementary stage पर तो कुछ हद तक हमने कामयाबी पा ली है, but the moment the school becomes far off, because generally primary और elementary जिसको हम कहते हैं, यहाँ पर primary together we talk of, then the school is within 2 kilometers or 3 kilometers, but jaise hi secondary ya senior secondary school ki baat aati hai to the school is very far off. Now the concern as a parent, maybe I am also as a parent, that how would my child commute to that particular school, because commutation is a big security is a big reason, aur uski wajah se 8vi tak to hamari bahut sari ladkiyan jo pad jati hain, but uske baad wo ड्रॉप आउट हो जाती हैं। तो इसके लिए भी भले बहुत सारी गवर्नमेंट ने स्कीम्स भी चलाई हुई हैं, लाइक यू वुड हैव सीन बाइसिकल स्कीम है, हॉस्टल स्कीम है। द रीजंस बिहाइंड ऑल दिस वर्स कि बिकॉज गर्ल्स दे जनरली टेंड टू ड्रॉप आउट बिकॉज ऑफ मेनी अदर रीजंस। सो इट्स नॉट दैट वी एज इट वॉज सेड कि जब हम माइंडसेट चेंज करने की बात करते हैं तो हमें दोनों जेंडर्स को लेने की बात है, बिकॉज जो रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज है, एटीट्यूड्स है, अगर एटीट्यूड का बॉयज का जो एटीट्यूड है टूवर्ड्स गर्ल अगर चेंज हो जाता है तो माता पिता को चिंता ही नहीं है, फिर तो वो आराम से बच्चों को भेज सकते हैं, लड़कियों को भेज सकते हैं, बिकॉज मेन जो चीज़ होती है कि छेड़छाड़ की जो घटनाएं होती हैं, और रास्ते में अगर जाएंगी तो कोई हादसा हो गया, बिकॉज ऑल दी ओनर्स लाइज और ऑल दी ऑनर लाइज विद दी गर्ल। तो वो ऑनर और जो इज्जत की बात होती है जो कि लड़की से जुड़ी होती है, अगर हमारे बॉयज और मे बी एनीबडी फॉर दैट मैटर मेक्स अस फील कंफर्टेबल कि हाँ वी आर ऑल्सो ह्यूमन, आई एम ऑल्सो ह्यूमन, लेट्स गो टुगेदर, इफ दैट काइंड ऑफ अ फीलिंग इज देयर इन द सोसाइटी, सो आई फील नन ऑफ द पेरेंट्स, बिकॉज दीज आर द डिस्कशंस वी हैड विद द पेरेंट्स। और हर माँ बाप का ये मानना है कि मैं चाहता हूँ मेरी जो लड़की है वो बहुत शिक्षित हो, पर वो शिक्षा के बीच में जो बाधे हैं और जो छेड़छाड़ की जो घटनाएं होती हैं जिसकी वजह से वो माँ बाप सोचते हैं आगे तो इसने घर ही संभालना है, तो क्या करेगी पढ़कर, तो इस वजह से उसको घर में काम सिखाने लगते हैं। तो यही रीजन हम ये नहीं कहते कि बॉयज उसका एम्बिट नहीं होना चाहिए, बल्कि बॉयज साथ चलेंगे तो हमारी लड़कियां बहुत सुरक्षित महसूस करेंगे। ओके, इंदु जी कुछ कहना? हाँ, जैसे ये क्वेश्चन में इन्होंने खुद ही जो कोट किया है नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क से, तो इसमें कहा जा रहा है कि जेंडर क्या है, वॉट इज जेंडर, ये कोट उसके बारे में है, एंड इट इज रिटन जेंडर इज अ सोशल कंस्ट्रक्ट दैट इम्पैक्ट्स एटीट्यूड रोल्स रिस्पॉन्सिबिलिटीज एंड बिहेवियर पैटर्न्स ऑफ बॉयज एंड गर्ल्स, मेन एंड वुमेन इन ऑल सोसाइटीज।
तो कहने का मतलब ये है इसमें कि सोशल कंस्ट्रक्ट है ये, समाज में हम मेन को क्या रोल रिस्पॉन्सिबिलिटीज देते हैं, विमेन को क्या देते हैं, बॉयज से क्या हमारे एक्सपेक्टेशन है और गर्ल्स से क्या एक्सपेक्टेशन है, ये इस तरीके का एक सोशल कंस्ट्रक्ट है जो सोसाइटी ये डिटरमिन करती है या ये उनको सोशलाइजेशन पैटर्न के माध्यम से ये उनके अंदर बिल्ट करने की कोशिश करती है कि एक लड़की कैसे बिहेव करे, लड़का कैसे बिहेव करे, आदमी के क्या रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी हैं, औरत के क्या रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी हैं। तो इस सोशल कंस्ट्रक्ट को हमें एजुकेशन से अंडू करना है, राइट। तो ये कोट उस बारे में है कि जो चल रहे बिहेवियर पैटर्न्स हैं उनको हमें अंडू करते हुए अगर किसी तरीके के चैलेंजेस बायसेस विमेन या गर्ल और बीइंग मेन भी हम फेस करते हैं तो उन्हें हमें अंडू करना है। जैसे लड़कों से एक्सपेक्टेशन होती है कि भाई उसको तो बहादुर ही होना है, उसको तो मैस्कुलिन ही दिखना है, जबकि ऐसा नहीं है। अगर कोई बॉय थोड़ा सा फेमिनिन भी है तो ही इज अ ह्यूमन बीइंग। तो ये वाले तरीके के जो कंस्ट्रक्ट हैं जो सोसाइटी में सोशलाइजेशन के प्रोसेस के दौरान हम बना देते हैं, उनको कैसे हमें एड्रेस करना है, और यही प्रयास नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क के माध्यम से जो टेक्स्ट बुक्स के रूप में और टेक्सचुअल मटेरियल के रूप में ट्रांसलेट होता है तो वो एड्रेस किया जा रहा है। जहां लड़कों को जरूरत है कि उनके कुछ स्पेसिफिक क्या कंसर्न है, स्पेशल नीड्स हैं, तो वहां वो अंडू करना है हमें या उनको एड्रेस करना है, और जहां लड़कियों के हैं वहां हमें उनको करना है। तो ये बिल्कुल राइटली इस बारे में ही कह रहा है और वो ही हो रहा है। इट इज देयर इज नथिंग व्हिच इज कंट्राडिक्टिंग एनीथिंग, व्हाटएवर इज रिटन इट इज बीइंग डन, इट इज बीइंग ट्रांसलेटेड इनटू रियल इनटू रियलिटी इन व्हाटएवर वी डू थ्रू एजुकेशन, थ्रू टेक्स्ट बुक्स, थ्रू करिकुलम। इवन टीचर्स फॉर दैट मैटर, जब रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज की बात आती है क्योंकि वो सोशली कंस्ट्रक्टेड है, टीचर्स का अपना एक सोशल कंस्ट्रक्ट है बिकॉज टीचर्स ऑल्सो कम फ्रॉम द सेम सोसाइटी। तो वैन टीचर्स आर ऑल्सो असाइनिंग रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी, दे जनरली आर इन टू द बायसेज। सपोजिंग इफ देर इज वन मोर क्वेश्चन हैड वैन वी वर वी टेकिंग दीज देर, यू कैन सी दैट वैन एनी रिस्पॉन्सिबिलिटी इज गिवन टू बॉयज एंड गर्ल्स इन द क्लास रूम, जनरली एनी हैवी वर्क इज गिवन, इट इज गिवन टू द बॉयज, एंड इफ देर इज एनी डेकोरेशन वर्क और इफ देर इज एनी अदर रिस्पॉन्सिबिलिटी, बिकॉज टीचर्स ऑल्सो कम फ्रॉम द सेम स्ट्रेटा, फ्रॉम द सेम सोशल कंस्ट्रक्ट, दिस इज वॉट इट इज टॉकिंग ऑफ। दैट बने हुए एटीट्यूड से उन एटीट्यूड को ही हमें बदलना है जो स्टीरियोटिपिकल है, जो पैट्रियार्की से निकल कर आते हैं। यस, एंड बिकॉज family is the main socialization, this it starts from the family, so school has the responsibility of unlearning those socializations, right. Those set patterns which are set into the mindset of the children as well as in the teachers, right. So here we will take down another question. Though ma'am you have discussed about the Eve teasing and the safety and security, it's related to the boy teasing. I am a co-ed school student. Naveen is a 8th standard student and he wants to ask, once in my school my teachers had organized one secret session for only girls where they had been taught about how to be safe and about bad and good touches. Don't you feel boys should also be aware about how to be safe and about bad and good touches as we also experience the same? Yeah, I totally agree with the Naveen. Person, yes, Naveen, because he rightly said, because such sessions should be common sessions, because now as we say, because we all only talk on behalf of what the surveys and what the data we have, and even small children, right. Because there are child sex abuses and for that matter small boys, right. They are being exploited in the younger stage. Agar hum chote bachcho ki baat kare to usme zyada hame boys milte hain ki unka zyada exploitation hota hai, but jaise as we go ahead and when the girls attain puberty and they start developing, and then we see lot of Eve teasing and other things happening with the girls and the women. Of course, because as I say that everything, all the policies, all the practices, they depend upon the data. Till now we have been seeing in the past that even now for that matter, because everyday newspapers are filled with data that who was raped, who was Eve teased, even a minor girl, even an 8-month-old girl child has been raped by the neighbor, and even 80-year-old woman has been raped. So when we talk of
such incidents which are happening into the system. Like we have the Nirbhay case. That is why that Justice Verma committee had come up. Because it was such a gruesome kind of an act. Right. Because that act made the whole world shiver. Right. And in fact, all the Indians were for the Nirbhay. When such incidents happen in the society, obviously then we talk of the safety and security of the person, of one kind of a sex that we talk of, the girls. Otherwise, it's true that whenever the teachers have to take up such issues, they have to take it up together. Because it's not it should not be a secret session. It should be an open session where everybody can share their experiences, and how to handle such experiences, it should be given there. Right. It should not be in a secret format. Or jahan tak mujhe lag raha hai, jo secret session hoga, to mujhe nahi lagta ki ye good touch or bad touch ke bare mein hoga. Ho sakta hai inko ye bata diya gaya hoga. क्योंकि गुड टच और बैड टच वाला जो इशू है वो बहुत छोटी स्टेज पे से हम बच्चों को बताना शुरू करते हैं क्योंकि इस स्टेज तक आते आते जो इनका एज ग्रुप लग रहा है क्वेश्चन की फ्रेजिंग के हिसाब से इस समय तक तो गुड टच बैड टच के बारे में वो ऑलरेडी एजुकेटेड हो चुके होते हैं बच्चे तो हो सकता है ये मेंस्ट्रुअल हेल्थ और हाइजीन के बारे में कोई सेशन हो जहां लड़कियों को ही स्पेसिफिकली उसके बारे में बताना हो ये हो सकता है कोई ऐसा सेशन हो और इन्होंने अपनी फ्रेंड्स से पूछा होगा तो उन्होंने उनको ये बता दिया गया होगा लेकिन ये वाला भी जो सेशन है ये भी एक सीक्रेट सेशन की तरह नहीं होना चाहिए क्योंकि ये एक जो बायोलॉजी है एक विमेन या जो गर्ल जेंडर है उसके साथ ये होता है लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि लड़कों को उसके बारे में हमें एजुकेट नहीं करना चाहिए और टीचर को और हमारे एजुकेशन सिस्टम में काम करने वाले सभी लोगों को आज ये समझने की जरूरत है कि जब हम एज मेन विमेन एज बॉय एंड गर्ल को एग्जिस्ट करते हैं एक समाज में तो उनकी जो भी विशेष समस्याएं हैं लड़कों की वो लड़कियों को समझनी चाहिए लड़कियों की जो है वो लड़कों को समझना चाहिए तभी हम एक को एग्जिस्ट कर सकते हैं विद हार्मनी एंड विद कंसर्न टुवर्ड्स ईच अदर सो मैं ये मानती हूँ कि शायद ये गुड टच बैड टच का तो नहीं होगा पर कोई भी सेशन था इट शुड नॉट बी अ सीक्रेट सेशन वही जो इंदू जी ने कहा इसी में मैं आगे बस यही बात दोबारा से मैं थ्रस्ट करना चाहती हूँ because any session because even the sexual organs of a boy should be known to the girls right. and the girls should know about the boys and whatever is happening any changes is happening humko jaise indu ji ne kaha saath milke chalna hai to ek dusre ki samasyaon ko samjhenge nahi to saath kaise chalenge to chahe boys ki samasya hai to wo ladkiyon ko pata honi chahiye ladkiyon ki samasyaen na keh ke growing up concerns hum kehte hain jo unke growing up concerns hai jo unke inbuilt hai because of biology jisme night wetting hoti hai boys ko to wo bhi girls ko pata hona chahiye zyadatar ladkiyon ko hi pata hi nahi hota ki night wetting hoti क्या है बॉयज के केस में या मास्टरबेशन है देयर आर मेनी कंसर्न्स व्हिच आर देयर सो ऑल दीस कंसर्न्स आर देयर व्हिच इज देयर इट शुड बी पार्ट एंड पार्सल एंड दे इट शुड बी नोन टू बोथ बॉयज एंड गर्ल्स इक्वली दे शुड नो अबाउट ईच अदर राइट बिकॉज़ दीस आर ऑल ग्रोइंग अप कंसर्न्स सो लेट्स टेक अनदर क्वेश्चन मैम हियर जॉय इज आस्किंग स्कूल हैज अ ग्रेट मिस्टेक व्हेन दे वांट अस टू लिफ्ट डेस्क और एनीथिंग हेवी दे जस्ट आस्क बॉयज टू हेल्प व्हेयरएज गर्ल स्टैंड देयर एज अ म्यूट स्पेक्टेटर which give us a sense that we are superior and powerful than girls. What do you have to say about gender equal activities as a school? I would like to answer this question. Maybe Mona ji will further give her inputs. Equality ka matlab ye nahi hai ki jo kuch bhi ladkiyan karti hain wo ek normal boy ko karna chahiye ya jo kuch bhi ladke karte hain wo ek ladki कर सकती है या उसे अटेम्प्ट करना चाहिए या करना चाहिए जहाँ तक हम फिजिक की बात करते हैं उनके फिजिकल एबिलिटीज़ की बात करते हैं तो ज़्यादातर जो पॉपुलेशन है मेन की या बॉय की फिजिकली वो लड़कियों के मुकाबले स्ट्रॉन्ग होते हैं जब वेट लिफ्टिंग की बात आती है या कोई भारी चीज़ उठाने या किसी भी इस तरीके की चीज़ की बात आती है लेकिन जहाँ तक जैसे पेन बेयर करने की एबिलिटी होती है वो लड़कियों के अंदर ऐसा माना जाता है कि ज़्यादा होती है लड़कों के मुकाबले लेकिन भारी वेट अगर
ठीक ठाक बिल्ट है लड़कों का, तो लड़के उठा पाएंगे लड़कियों के मुकाबले ज्यादा, तो शायद ये इस वजह से है ऐसा किया जाता होगा। लेकिन जो लड़कियां कर सकती हैं उन्हें भी वॉलेंटियर करना चाहिए ऐसी एक्टिविटी में, ये नहीं कि जहां हमें काम से बचना है तो चलो ये काम तो लड़के ही करेंगे। जब हम बराबरी की बात कर सकते हैं, जो ऐसे काम स्पेसिफिकली जो लड़कों को ही दिए जाते हैं और लड़कियां कर सकती हैं उनको, तो उनको भी उनको करने के लिए आगे आना चाहिए। एक एस्केप की तरह से नहीं लेना चाहिए क्योंकि मैं तो लड़की हूं तो ये काम तो लड़के ही करेंगे। और जितना तक हो सकता है बेंच खिसकाना, उठाना कुर्सी उठाना, ये कोई इतने भारी चीजें नहीं होती हैं कि लड़कियां ना कर सकें इनको, तो ऐसे सभी कामों में टीचर्स को इन्वॉल्व करना चाहिए, लड़कियों को भी। और जब बात आती है किसी को एस्कॉर्ट करने की, बुके देने की, कोई फंक्शन हो रहा होता है, तो नॉर्मली टीचर्स की टेंडेंसी होती है वो लड़कियों को लाती हैं था कि लड़कियों को ही बुके ऑफर करना चाहिए, लड़कियों को एस्कॉर्ट करना चाहिए गेस्ट को। इसमें भी हमें ये ऐसा जेंडर डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए, ये एक नॉर्मल एक्टिविटी है। ऐसा नहीं है कि लड़कियां ही बुके देंगी और ये कोई ऐसा डेकोरम है कि लड़की को देना चाहिए एज पर डेकोरम, वहां भी हमें लड़कों को आगे लाना चाहिए। तो जो एक्टिविटी नॉर्मली हो सकती है, सो नो जेंडर डिस्क्रिमिनेशन शुड बी देयर। आई जस्ट टू ऐड ऑन वो क्या जो इंदु जी ने बात कही है कि फिजिकल स्ट्रेंथ की जहां बात आती है, तो फिजिकल स्ट्रेंथ बॉयज विद इन बॉयज भी अलग अलग है। बिल्कुल, एक कोई किसी की मसल पावर कम है तो किसी की मसल पावर स्ट्रांग है। अगर मैरी कॉम को कहा जाए कि एक हाथ में उठा लें किसी भी चेयर को, तो हो सकता है वो उठा लेंगी, क्योंकि उनकी मसल पावर बींग अ वुमन और बींग अ गर्ल विल बी मच मोर देन द नॉर्मल बॉयज दैट वी टॉक ऑफ, क्योंकि उनकी मसल पावर पे डिपेंड करता है। जो हम फिजिकैलिटी की बात करते हैं, तो फिजिकल को मेंटल से नहीं जोड़ना चाहिए, और फिजिकल को भी वो भी इन कॉन्टेक्चुअल है, जैसे कि मैडम ने कहा कि कोई भी एक पतला लड़का होगा और एक स्ट्रांग लड़की है, तो आई थिंक वो जो बेंच उठाने की बात है वो एक स्ट्रांग लड़की ज्यादा बेहतर कर पाएगी बनस्बत की वो एक जो पतला लड़का है। तो दीज शुड नॉट बी, इट इज ऑल कंपैरेटिव, बिकॉज दिस डिपेंड्स अपॉन आवर फिजिक, इट्स नॉट डिपेंडिंग अपॉन कि भाई दिस इज अ बॉय तो बॉय को ही, एक बॉय ही कर सकता है। जैसा कि मैडम ने कहा, बहुत सारे हम रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज स्पोर्ट्स में भी, इनफैक्ट हमें ये लगता है कि ये गेम लड़कियां नहीं खेल सकती, तो हमें किसी भी तरह का डिस्क्रिमिनेशन टीचर को खासतौर से अपनी तरह से नहीं करना चाहिए, क्योंकि जो पहला हमारा जो क्वेश्चन था कि जेंडर कंस्ट्रक्ट होता है इन रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज, तो वहीं से आया है कि हमें इन चीज़ों को अंडू करना है। हाँ, हम ये जरूर कह सकते हैं कि देखते हुए पर्सन फिजिक को देखते हुए कि हाँ ये काम बेहतर कौन कर सकता है, तो हम वो काम उसको दे सकते हैं। पर जैसे कि इसमें कोई फिजिकैलिटी की बात नहीं है, वेलकमिंग द, जैसे मैम ने कहा कि गेस्ट को वेलकम करना हो या डेकोरेशन का काम करना हो या मे बी कोई रंगोली बनानी हो तो वी से ओनली गर्ल्स कैन डू इट, या फ्लावर डेकोरेशन करना हो तो ओनली गर्ल्स कैन डू इट, दिस कैन बी डन बिकॉज एस्थेटिक सेंस इज विद बोथ एंड पैशन इज विद बोथ, इट डिपेंड्स अपॉन वॉट इनेट एबिलिटी इन दैट पर्टिकुलर चाइल्ड इज, सो वी शुड ट्रीट द चाइल्ड एज अ चाइल्ड, एज अ ह्यूमन फर्स्ट, रादर देन मेकिंग इन अ माइंडसेट कि ये काम तो यही बेटर कर सकते हैं, बिकॉज दिस इज जनरली सेड, वील डिस्कस दिस फर्दर व्हेन वी से दैट फादर्स आर वेरी गुड मदर्स, बिकॉज वी से कि इवन फादर्स कैन लुक आफ्टर द चाइल्ड सो वेल, सो वाई टू उदाहरण में देना चाहती हूँ, हमारी रिमझिम किताब है हिंदी की प्राइमरी लेवल पे, उसमें कहानी है बहादुर बित्तो, तो वो विमेन है, लेडी है, और उसका हस्बैंड डरपोक है, लेकिन वो महिला बहादुर है। तो इस तरह की कहानियों के माध्यम से कि महिला पुरुष के मुकाबले कई बार बहादुर हो सकती है और वो नॉर्मल है, और अगर पुरुष डरपोक है तो वो भी नॉर्मल है, तो ये बहादुर बित्तो कहानी के माध्यम से इस फैक्ट को बहुत खूबसूरती के साथ स्टैब्लिश करने की कोशिश की गई है। ये एक लोक कथा है, हो सकता है पहले ये हंसने के लिए लोक कथा हो कि भाई एक डरपोक आदमी को देख के बच्चों को अगर कहानी सुनाई जाएगी तो वो हंसेंगे, उनको हंसी आएगी, लेकिन आज के बदले हुए कॉन्टेक्स्ट में कहानी वही है लेकिन उसका इंटरप्रिटेशन या उसके बाद जो एक्सरसाइजेज हैं उससे बच्चों को ये समझाने की कोशिश की जाती है कि ऐसा होना नॉर्मल है, ये हो सकता है। यही बात मैं अगर आगे बढ़ाना चाहूँ, बिकॉज हम अपनी जो टेक्स्ट बुक्स की जैसे बात करते हैं तो हमारे पास बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, इनफैक्ट आई हैव
मेरे पास किताबें हैं हमारी सोशल एंड पॉलिटिकल लाइफ विच इज़ देयर, कि जिसमें हम देख सकते हैं कि हमने कई ऐसे मुद्दों पर डिस्कशन किया है. माय मदर डज नॉट वर्क, मेरी माँ काम नहीं करती. अब कहने को तो पूरे दिन औरत काम करती है, फिर भी किसी से कहा जाता है, अगर किसी मर्द से पूछा जाए कि आपकी वाइफ क्या करती है, जी कुछ नहीं करती, घर पे रहती है. और अगर किसी से भी पूछा जाए बच्चे से कि व्हाट डज योर मदर डू, अनलेस एंड अंटिल शी इज इन्वॉल्व्ड इन सम इकोनॉमिक जॉब, तो वो उसको काम मानते हैं, अदरवाइज घर के काम को वो काम नहीं मानते. इसी में अगर हम आगे चले, हमारे पास बहुत चीज़ों में हमने ये एड्रेस किया है इन सारे इश्यूज को, कि वी हैव टेकन हाउ डोमेस्टिक वर्कर्स, उनकी अपनी एक लाइफ है, वो कितना काम करती हैं, उनका भी एक इकोनॉमिक रोल है, बट वो कहीं दर्शाया नहीं जाता कि हाउ दे आर वर्किंग इनटू मेनी थिंग्स. सो दीस आर द वेज इन द सटल वे हाउ थ्रू टेक्स्ट बुक्स वी आर टेकिंग इन. फिर ये कहा जाता है कि औरतें तो बिल्कुल काम नहीं करती, क्योंकि खेतों में जब हम देखते हैं तो औरतें ही काम करती हैं. अब हमारे पास एक और एग्जाम्पल है वेयर वी सी कि आजकल तो स्टीरियोटाइप्स ब्रेक कर रही हैं हमारी जो वुमेन हैं, कि जा रहे इंजन ड्राइवर हैं, वी हैव इट इन द आर्मी, वी हैव इट इन मेनी फोर्सेस, इंजन ड्राइवर हैं, बस ड्राइवर हैं, ऑटो रिक्शा ड्राइवर हैं. तो सच एग्जाम्पल्स नीड टू बी टेकन इन टू अ टेक्स्ट बुक. और टीचर्स को समझना पड़ेगा ये किताबों में अगर कोई एग्जाम्पल दिया है तो किस वजह से दिया है. तो ये पढ़ाना ही केवल नहीं है, हमें प्रैक्टिस में भी लाना है. तो जो भी टीचर अगर इस तरीके की प्रैक्टिस करती हैं जहां एक जेंडर को डिस्क्रिमिनेशन फील होता है, तो दे शुड अंडरस्टैंड that and they should be able to explain ki kyun hum ye examples laaye hain, hame zarurat kyun padi ki we are highlighting these roles now. It should not be that we are neglecting the other gender, it's basically that they were not seen, they were unseen. Now we are bringing them into the forefront ki wo kaam karti rahi hain agriculture mein, to kab se kaam kar rahi hain, aur to hum unko forefront mein lana chahte hain, kyunki jab ye ek ladki padhti hai ek pustika to usko bhi aana chahiye ki ha my role, I am also the part of the textbook. Earlier when we were talking of the textbook, सिंपल एग्जाम्पल एक विलेज पंचायत का सीन है, उसमें देखा जाता है सारे आदमी लोग उसमें बैठे हैं और औरत जो है वो झाड़ू लगाने का काम कर रही है, या मे बी अ डिफरेंट काइंड ऑफ अ रोल वेयर हर इन्वॉल्वमेंट इज नॉट द मैक्सिमम. अब पंचायत में एक डिसीजन मेकिंग का रोल होता है जो सारे गांव के लिए एक डिसीजन लेते हैं. अब हमने उसी को, उसी सीन को अगर हमने अब पुस्तिका देखेंगे हमारी, तो उसमें दिखाया है दैट हाउ विमेन इज नाउ पार्ट एंड पार्सल ऑफ द विलेज पंचायत, दे आर इन टू द डिसीजन मेकिंग, क्योंकि अब हमें पता है महिला सरपंच हमारे पास हैं और हम उन वो कैसे कई मुद्दों पे तो बहुत अच्छा काम कर रही हैं, तो उनको हाईलाइट करना है. एंड दिस इज द रोल ऑफ द टीचर टू एक्सप्लेन why we are highlighting their role, what was the need. So this is not ki kai baar ye hota hai ki ladkon ko ye mehsoos hota hai ki inko zyada highlight kiya ja raha hai, but hum ye chahte hain ki jab tak hamara hum we don't come at par with each other, we need to give some positive input to the other section who is lagging behind. Once this is a normal kind of thing, then we all coexist and we live in a atmosphere which is a coexistence, then we needn't worry about all these issues. Here we will take one more question from Riddhima, and she wants to understand suitable uniform for girl students. It's never been a propaganda for boys. Not only textbook but real experience and confrontation in school also matters. Yeah, exactly. I am with Riddhima. It's because Riddhima is rightly in saying, because generally schools have dictums and saying that कि लड़कियों को ऐसी ड्रेस पहननी चाहिए, छोटे कपड़े नहीं पहनने चाहिए, छोटी सॉक्स नहीं पहननी चाहिए, और लड़कों के लिए कोई दायरा ही नहीं है, और हम दायरे सारे हम अपनी लड़कियों के लिए बनाते हैं. अभी भले अब हम ये बात करते हैं, जब भी हमारे सेंसिटाइजेशन प्रोग्राम्स होते हैं, हम चाहते हैं कि लड़के अब सेंसिटाइज हों, कि हमें दायरा कम करने की जरूरत क्यों पड़ रही है उनके लिए. हम क्यों कह रहे हैं कि लड़कियों को, उसका रीजन क्या है, हमें उस माइंडसेट पे जाना पड़ेगा कि स्कूल्स ये चीजें क्यों कहते हैं. बिकॉज देर आर इंसिडेंट्स ऑफ ईव टीजिंग, देर आर इंसिडेंट्स जहां पर उनके साथ छिटाकशी होती है लड़कियों के साथ, तो उन चीजों को अवॉइड करने के लिए स्कूल्स ज्यादातर कहते हैं कि ताकि लड़कियां अपने दायरे पर, लड़कियां क्यों दायरे में रहें, ये नजर किसकी बुरी है, हमें उस दायरे को देखना है कि जहां पर लड़के उनको उस नजर से देखते. So we need to look into, we need to train our boys to respect the body and respect the other person. अगर उनकी आंखों में वो respect होगा, तो कहीं पर भी हम दायरे लगाने की जरूरत नहीं है, चाहे वो समाज हो, चाहे वो घर हो, चाहे वो स्कूल हो, चाहे कोई भी हमारा फोरम हो, हमें वहां पर दायरे लगाने की जरूरत नहीं है, और ना ही सेपरेट ड्रेस कोड होना चाहिए, चाहे बॉयज हो चाहे गर्ल्स हो. बिल्कुल मैम, हियर आई विल टेक वन मोर क्वेश्चन फ्रॉम राज.
though we are less in time, reproductive health chapter we have never been taught properly, that create curiosity in us, that make us explore and see, and that make us violent also. Role of teacher fail here. Yeah. I totally agree and I think Induji would also support me in this. कि हम जब भी reproductive role की बात आती है तो generally teachers, हमने ये observe किया है, teachers उस chapter को पढ़ाते ही नहीं है. And in fact, कई teachers तो ये कहते हैं घर पे जाके पढ़ लेना. But this is where the curiosity start. Because when I am growing up and I am facing certain problems, certain challenges, so I need to know what bodily changes is happening into me. तो उन changes को करने के लिए हम लोग teachers को हमेशा कहते हैं कि इन chapters को you will have to deal it in a very positive way. And in a knowledge giving way. अगर आप किसी भी चीज को knowledge giving format में देते हैं तो कहीं भी you will not feel that it is uneasy for anyone. So I feel that one should, the all the teachers should take up these issues in a major way and in a knowledge based way, right, rather than in any other format, and they should take up, rather sexuality education should be part of it. So today we understood about the gender concerns in education, and also we got some instances through our textbook. And we have taken all whole lot of questions from you people. So if you have any further question, then you can dial into our toll free number or can drop an email to us. And thank you to both of you for sharing such information. Thank you so much. So till then, take care and keep watching Kishore Manch.